हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने चैनल मैथ्स ट्रिक्स पर। तो साथियों, जिन भी साथियों का टाइपिंग टेस्ट यहां पर एसएससी ने कैंसिल किया था, उनका आज यहां पे टाइपिंग टेस्ट का जो एडमिट कार्ड है वो एसएससी ने जारी कर दिए। तो कैसे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको वो बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है साथियों, आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जो आपकी ssc.gov.in है। जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो उसके बाद साथियों आपको क्या करना है, आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर जाना है। ये आप देख सकते हैं राइट साइड में लॉगिन और रजिस्टर। तो आपको यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन में जाना होगा और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के यहाँ पे लॉगिन करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके पास एडमिशन सर्टिफिकेट का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन में एसएससी कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल सिलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन और नीचे ड्रॉप डाउन में एग्जामिनेशन ईयर में आपको 2024 सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप 2024 सिलेक्ट करके चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो यहाँ पर शो कर देगा, ये आप देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल साथियों ये फाइल आपकी फ़ोन में ओपन नहीं हो रही, तो आप इसके लिए आप किसी पीसी या फिर लैपटॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं और आसानी से आप अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ साथियों इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों।